भाई गाड़ी चोरी हो गई। अच्छा भाई मैंने एक्सप्लेन करता हूँ आज ये सीन हुआ क्या था। गाड़ी वाला गाड़ी अचानक से किधर गायब हो गई। इरा अभी क्या हुआ है? गाइस हमारी ना गाड़ी ना गुम गई थी। पापा ना कहते गाड़ी Boss, this is Mohammed Faisal. पार्किंग में Boss, I call you just to know for the car stolen. Na? ये तो मस्जिद I got it. It was the front of masjid. I was the go for the prayer. क्या हुआ? इनने क्या किया है, ये ना अभी जा रहे थे रोहान को लेकर डॉक्टर के पास और इनको ना गाड़ी नहीं मिली। ये भूल गए थे कि इनको लगा कि हमारी जो गाड़ी है ना वो लाइक गुम गई है, गायब है कहीं। तो इनने अब ये भागते भागते जा रहे हैं अपनी गाड़ी को पिक करने। क्या हुआ? आज तो हमारे सांस रुक गई। डस्टर गाड़ी मेरे ख्याल से वो उधर खड़ी है सामने फ्रंट पे, वो खड़ी है। ये पापा मेरे उसके पास से होके आ रहे हैं। ये देखो ये खड़ी है गाड़ी यहाँ पे, ये रही। क्या हुआ? क्या बना? आज तो मूवी वाला सीन लग रहा है। ये मस्जिद के ने आगे गाड़ी खड़ी की थी ना, और क्या? आज तो मूवी वाला सीन लग रहा है, मजे आ गए। अरे तो सांस ही चढ़ गई बहुत ज्यादा। और ये गाड़ी के ना ये डोर है इसका, ये फ्रंट पे मैं दिखाता हूँ, ये डोर है ये वाला। मेरे पापा गाड़ी के भी साइड से होते हुए गए हैं, घर आए हैं और हमें कह रही हैं गाड़ी गायब है। ठीक है, समझ गया। भाई आज की स्टार्टिंग कुछ ज़्यादा ही अमेजिंग और फंटास्टिक थी, काफ़ी ज़्यादा यूनिक। और अब हम लोग लेके जा रहे हैं इसको हॉस्पिटल। और तो उससे पहले लाइक अपनी मम्मी को ले हमारी डस्टर वापस आ गया। मैं हैरान हो रहा था इतनी बड़ी गाड़ी को कौन उठा के कहाँ ले गया। मैंने बालों को आई मीन कॉम नहीं किया होगा, अपनी तो उर्दू है मेरी ड्यूटी लगा रहे हैं। एनीवे अब ये लोग जाएंगे हॉस्पिटल, उसके बाद फिर जलसावा। अब हम लोग पहुंचे मबेला। मेरे ख्याल से यहाँ का कोई असील शॉपिंग सेंटर है। भाई शॉर्मा लैब, ऐसे लगता है शॉर्मा पे यहाँ पे एक्सपेरिमेंट किया जाता होगा। क्या बात कर रहे हैं? बोलो इधर। लवर पिज्जा। नहीं लवलर नहीं बोला था तूने अभी, लवलर। वुमेन। हाँ लवर पिज्जा लवलल। नहीं लवर। तो लवलल पिज्जा, लवर पिज्जा नहीं लवलल पिज्जा, राइट है ना? हाँ। अरे भाई अरे भाई एक तो जब भी मैं उतरने लगूँ ना जगह नहीं मिलती। ऊपर चढ़े नहीं, अंदर चलो, वो बाहर लो उनकी बंदों वाली जगह, इधर अंदर चलो। हमने ना ये शॉर्मा खाया है, ये जो है इस्तांबुल कॉस्ट टर्किश। जो हमने शॉर्मा खाया है ना वो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी शॉर्मा है इसका। ये क्या है? आप भी ट्राई करना अगर आप मवेला में हो। अभी हम एक रैंडम स्टोर पे जा रहे हैं। मान वालों ठंड भी आ गई है, राइट ही रहा। देखो मैं कैसे काम मेरे ना ये चिल यार खड़े हो रहे हैं इस तरह। देखो ठंड लग रही है यार बहुत, है ना इरा? बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है भाई। पहले यार तो इधर गर्मी बहुत पड़ती है, पहले जून जुलाई में कितनी पड़ती है इरा, राइट ना? हाँ मतलब बहुत ज़्यादा पड़ती है, बहुत गर्मी पहले पड़ती है, फिर अचानक से इतनी मज़ेदार ठंड हो जाती है।
माफी मांग, सॉरी। माफी मांग। अब सॉरी बोल के पंगा लेगा अब? नहीं हाँ नहीं पंगे लेगा? नहीं यार। बैंक का है। ये ले, ये खा। मैं बैंक ये मार दिए। हाँ अब क्या मसला है? अच्छा भाई मैंने एक्सप्लेन करता हूँ आज ये सीन हुआ क्या था। गाड़ी वाला गाड़ी अचानक से किधर गायब हो गई तो मैं बताता हूँ। इरहा रोहान को ना जा रहे थे, इरहा रोहान को, हाँ रोहान, अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल रोहान निकलना को है। जा रहे थे, उसके फुट पे ना कोई प्रॉब्लम है, वो चेक कराने डॉक्टर के पास। और जब ये जा रहे थे ना तो नीचे गए ये लोग, इनको पता चला कि गाड़ी जो है ना पूरी की पूरी गाड़ी गायब है, इनको गाड़ी कहीं नहीं दिखी। यही नहीं, अभी और सुनिए। अच्छा चलो, इनने कहा कि हम शायद गलत जगह आ गए हैं, कहीं पीछे पार्क की होगी ना। तो ये उधर गए, उधर भी गाड़ी नहीं थी। ये लोग बेचारे परेशान होकर इधर उधर गाड़ी को ढूंढना इनने स्टार्ट किया। लेकिन कुछ देर बाद ना इनने नहीं मिली इनको गाड़ी, तो जाहिर सी बात है इनने इधर की पुलिस को कॉल की, जिन्हें हम शूरता कहते हैं। उनने कॉल किया, उनने कहा कि हाँ चलो हम ना कुछ करते हैं। उसके बाद ना ये बेचारे परेशान ऐसे सर पे हाथ रख के ऊपर आके बैठ गए। तो कुछ देर बाद ना पापा को याद आया कि जिधर मैं काम गया था ना उधर से मैं डायरेक्ट चला गया था मस्जिद, और मस्जिद पे इनको आ गई थी कॉल। ये इनको आदत है रोज़ाना ये वॉक पे जाती हैं, तो इनको गाड़ी की इतनी थी नहीं। ये उधर ही गाड़ी इनकी खड़ी करी रखे और खुद फ़ोन कान पे रख के बातें करते करते घर तक आ गए और गाड़ी उधर ही छोड़ दी। होश ही नहीं है भाई, दरवाज़ा ये गाड़ी ये खड़ा है, नहीं दिखा इन्हें, चले आए हैं। और फिर बेचारों ने ऐसे भागे पूरा इनके साथ, वो सीन पीछे है तुम लोगों ने देखा है, वहाँ पे ये सब भागे उनके पीछे। गाड़ी देखी तो दरवाजे के एग्जैक्ट आगे खड़ी हुई थी गाड़ी, वहाँ से इनने गाड़ी उठाई और ये फिर वापस आए। ये था पूरा गाड़ी का सीन आज, जो कैसा लगा मेरा मजाक? इतना मज़ेदार बना है और हंस हंस के ना मैं पागल हो रहा था उनका ये सीन देखने के बाद। आई होप तुम्हें भी मज़ा आया होगा। तो आज के लिए हम फिर मबेला भी गए, उधर से घूमे फिरे। पापा को थोड़ा काम था एज़ यूजली, तो उनने नहीं हमें ज़्यादा घुमाया। लेकिन एनीवे जब नेक्स्ट टाइम जाएंगे तो उसका हर एक स्टोर हर एक जगह घूमेंगे। और वहाँ पे एक ना है पीसी बिल्डिंग शॉप है, वो भी तुम लोगों को दिखाऊंगा। लेकिन एनीवे ये डॉक्टर को नहीं चेक करवा पाए थे, इनकी अपॉइंटमेंट गई, वो कहते हैं 1 घंटे बाद आए, तो कल ही अब आना। लेकिन आज तुम लोग को हमने हंसाया। हम गए थे मबेला, उधर हम नहीं घूम पाए ज़्यादा, पापा को काम था। लेकिन नेक्स्ट टाइम जब जाएंगे तो तुम लोगों को वो पूरा एरिया घुमाएंगे, वहाँ पे गेमिंग स्टोर था वो भी तुम्हें दिखाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़, सो जाओ और कुछ पढ़ भी लो जाके। बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। बाय।